दोस्तों हमने टाइपिंग के पार्ट 1 में टाइपिंग की वेबसाइट, कीबोर्ड पर फिंगर पोजीशन और बिगिनर्स के लिए टाइपिंग बेसिक्स देखा था। आज हम टाइपिंग प्रैक्टिस पार्ट 2 में इंटरमीडिएट के लिए टाइपिंग का डेमो दिखाने वाले हैं। इंटरमीडिएट टाइपिंग के लिए कीबोर्ड पर फिंगर पोजीशन बहुत ही जरूरी है, तो फिंगर पोजीशन फिर से मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और आप टाइपिंग बेसिक्स डिटेल में देखना चाहते हो तो मेरा टाइपिंग प्रैक्टिस पार्ट 1 वीडियो देख सकते हो। तो आइए अब हम शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको typing.com वेबसाइट को ओपन करनी है। देखिए typing.com वेबसाइट ओपन हो चुकी है। अब यहाँ पे आपको दिखेगा टाइपिंग लेसन, उसके ऊपर क्लिक करना है। फिर यहाँ पे टाइपिंग लेसन में हमें इंटरमीडिएट पर बिगिन पर क्लिक करना है और फिर कंटिन्यू पर क्लिक करना है। तो आप देख सकते हैं इजी वर्ड की प्रैक्टिस यहाँ पे मैं आपको दिखाने वाला हूँ। दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ वर्ड दिए गए हैं, उसे आपको टाइप करना है और स्क्रीन पर लेफ्ट हैंड और राइट हैंड भी दिखा रहा है। जो भी फिंगर हाईलाइट होगी उसी से आपको की प्रेस करनी है और कीबोर्ड पे भी आपको की हाईलाइट मिलेगी। आप देख रहे हैं यहाँ पे आपको जो वर्ड दिए गए हैं वो स्मॉल लेटर में है, तो उसे आपको कैप्स लॉक ऑफ करके टाइप करना है। तो फिंगर पोजीशन सबसे पहले देखना जरूरी है। तो फिंगर पोजीशन के लिए मेरा पार्ट 1 वीडियो देख सकते हैं। और अभी मैं आपको बता देता हूँ, लेफ्ट हैंड आपको रखना है A S D और F के ऊपर और राइट हैंड रखना है J K L और कोलन के ऊपर। तो ऐसे आपको फिंगर पोजीशन बनाए रखनी है और टाइपिंग शुरू करना है। तो अब हम टाइपिंग शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको प्रेस करना है टी। तो टी आपको यहाँ पे भी हाईलाइट मिलेगा और फिंगर पे भी हाईलाइट मिलेगा। तो सबसे पहले आपको लेफ्ट हैंड की पहली फिंगर से टी प्रेस करना है और उसके बाद राइट हैंड की पहली फिंगर से एच और उसके बाद लेफ्ट हैंड की मीडियम फिंगर से ई। ऐसे आपको टाइप करना है। देखिए यहाँ पे आपको स्पीड बताएगा, एक्यूरेसी, उसके बाद टाइम टाइपिंग और प्रॉब्लम कीज। कोई की मिस्टेक से प्रेस हो गई हो तो आप वो की यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद हम दूसरा लेसन कंटिन्यू करते हैं। आप देख रहे हैं नीचे पे कुल 19 लेसन है, तो आपको एक के बाद एक टाइपिंग करके जाना है। देखिए यहाँ पे दूसरा लेसन ओपन हो गया है, उसमें भी आपको वर्ड टाइप करने हैं। देखिए यहाँ पे स्पीड आप देख रहे हैं, एक्यूरेसी एक्यूरेसी कम इसलिए हुई है क्योंकि मुझे ई की प्रेस करने में प्रॉब्लम हुई थी, तो आपको यहाँ प्रॉब्लम की में ई भी दिखा रहा है। तो ऐसे आप कंटिन्यू करते जाइए और जिस की में प्रॉब्लम हो रही हो ज्यादा उस पर ध्यान दीजिए और उसकी प्रैक्टिस ज्यादा कीजिए। देख रहे हैं अभी मेरी प्रॉब्लम की डी है, क्योंकि मैंने डी में प्रॉब्लम की थी, मिस्टेक से मैंने दूसरी की प्रेस कर दी थी, इसलिए यहाँ पे डी दिखा रहा है। उसके बाद फिर से हम कंटिन्यू करते हैं। चौथा लेसन ओपन हो जाएगा, फिर हम टाइपिंग शुरू करते हैं। देखिए अभी प्रॉब्लम की में आ रहा है वाई। तो ऐसे जो भी की मिस्टेक से प्रेस हो जाएगी वो की आपको वहां से बताएगा। आप देख रहे हैं अभी प्रॉब्लम की में आ रहा है आई। उसके बाद फिर से हम छठा लेसन ओपन करते हैं। ये इंटरमीडिएट के लिए है, इसलिए यहाँ पे इजी वर्ड ही आपको दिखेगा टाइपिंग करने के लिए। एडवांस टाइपिंग के लिए हम अगले वीडियो बनाएंगे और अगले वीडियो में आपको एडवांस टाइपिंग के लिए बताएंगे। तो आपको सभी लेसन ऐसे टाइपिंग करके पूरा करना है। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा जरूर मुझे कमेंट करके बताइए और अपने दोस्तों को भी ये वीडियो शेयर करें ताकि वो भी टाइपिंग अच्छी तरह से सीख सके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।